जंगल में एक हाथी तालाब पर पानी पीने जा रहा है। तालाब पर उसका दोस्त तोता उसे मिल जाता है। तोता हाथी की पीठ पर बैठ जाता है और उससे उसका हालचाल पूछता है, कैसे हो। तभी उनका दोस्त हिरण आ जाता है। तोता बहुत बातें करता है। सब लोग बहुत खुश हैं। जंगल में चारों तरफ पर हरियाली है। हाथी और हिरण तोता का मजाक उड़ाते हैं क्योंकि तोता हर टाइम मिर्ची खाता रहता है और बहुत ज्यादा बातें करता है। तोता कसम लेता है कि अगर आप लोग इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो वो मिर्ची खानी छोड़ देगा।